मैं नीर भरी दुख की बदली। महादेवी वर्मा, छात्रों ध्यान दें, महादेवी वर्मा गीत 3 तीसरा गीत चल रहे हैं। महादेवी कहती मैं नीर भरी दुख की बदली, स्पंदन में चरण स्पंद बसा, क्रंदन में हाथ विश्व हसा, नैनों में दीपक से जलते, पलकों में निर्झरणी मचली, मैं नीर भरी दुख की बदली। देखिए यहाँ पर महादेवी कहती हैं कि मैं जल से परिपूर्ण दुख रूपी बदली हूँ, अर्थात मेरा जीवन दुख की बदलियों से पूरी तरह से घिरा हुआ है। जिस प्रकार बदली पानी से पूरी तरह से सराबोर रहती है, भरी रहती है, उसी प्रकार मेरी आँखों में भी पूरी तरह से अश्रु भरे रहते हैं। महादेवी कहती हैं कि जिस प्रकार बदली में उसके कंपन का स्थायित्व रहता है, उसी प्रकार मेरे प्राणों में विरह के कारण उत्पन्न दुख का कंपन हमेशा बना रहता है। जिस प्रकार बदली की गर्जना सुनकर के ताप से तपे हुए लोग और संसार प्रसन्न होता है, उसी प्रकार से मेरे रोने धोने से भी घायल संसार को प्रसन्नता मिलती है। जिस प्रकार बदली में बिजली कौनती है और उसके जल से नदियाँ प्रवाहित हो जाती हैं, उसी प्रकार मेरे नेत्र भी विरह वेदना में दीपक के समान जिस समय जलते हैं, तो उनसे मेरी पलकों में नदी का प्रवाह अश्रु के रूप में प्रारंभ हो जाता है। रूपक उपमा, मानवीकरण अलंकार, शुद्ध परिष्कृत खड़ी बोली, विप्रलम श्रृंगार, माधुर्य गुण, दक्षिणा शब्द शक्ति। पुनः आगे देखें। मेरा पग पग संगीत भरा, श्वासों से स्वप्न पराग झरा, नभ के नवरंग बनते दुकूल, छाया में मलय बयार पली। पुनः महादेवी कहती हैं जिस प्रकार बदरी की गर्जना और थिरकन हमेशा संगीत के समान होती है, उसी प्रकार मेरा जीवन भी प्रीतम के संगीत से हमेशा मुखरित रहता है। मेरे जीवन के प्रत्येक श्वास से स्वप्न रूपी पराग झरता रहता है, अर्थात मैं अपने प्रियतम की विविध कल्पनाओं में खोई रहती हूँ। बदली के पर बरसने के बाद जिस प्रकार आकाश में इंद्रधनुष की छटा व्याप्त हो जाती है, उसी प्रकार और मलय प्रदेश से आने वाली शीतल मंद सुगंधित वायु चलने लगती है, उसी प्रकार से मैं अपने प्रियतम की आभा से आभामंडित रहती हूँ और प्रियतम की स्मृति की छत्र छाया में, उनकी यादों की छत्र छाया में ही मुझे मलय पर्वत से आने वाली शीतल मंद और सुगंधित वायु का एहसास होने लगता है। यहाँ महादेवी अपनी विरह वेदना की अभिव्यक्ति देती हुई दिखाई देती हैं। शुद्ध परिष्कृत खड़ी बोली, पुनरुक्ति, प्रकाश एवं अनुप्रास, विप्रलम श्रृंगार और लक्षणा शब्द शक्ति।